बारे में 4 मिसिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, बिल्ली को पानी से नफरत होती है क्योंकि पानी में भीगने के बाद इसके फर ठीक से अलग अलग नहीं हो पाते। मात्र टर्किश मैन ब्रीड की बिल्लियां ही पानी में तैरना पसंद करती हैं। फैक्ट नंबर 2, बिल्ली का दिमाग इंसानों के दिमाग से 90% तक मेल खाता है। फैक्ट नंबर 3, बिल्ली अपना भोजन चबाती नहीं है बल्कि बिना चबाए निगल जाती है और उसे पचा भी लेती है। फैक्ट नंबर 4, अब तक पाई गई सबसे बड़ी बिल्ली की ऊंचाई